क्या आपके भी मोबाइल फोन में साउंड बहुत कम आ रहा है, यानी फोन के अंदर जो स्पीकर होता है उसमें काफी कम वॉल्यूम आ रहा है पहले के मुकाबले में, यानी जब आपने नया नया फोन लिया था बहुत ज्यादा साउंड आता था, अभी अचानक से साउंड बहुत ही कम आ रहा है। तो आपको कुछ ऐसे सीक्रेट सेटिंग बताने वाला हूं जिसे करने के बाद आपके फोन का वॉल्यूम काफी हद तक बूस्ट हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, चलिए शुरू करते हैं। तो वॉल्यूम बूस्ट करने के लिए करना क्या है दोस्तों, अगर आपका फोन में वॉल्यूम बहुत ही कम आ रहा है तो पहले क्या करना है, आपके फोन में जो भी वॉल्यूम बटन होगा इधर या इधर, तो वॉल्यूम बटन में क्या होगा ना, ये ऊपर वाला बटन होगा ना प्लस वाला, तो इसको दबा देना। जैसे ये दबाओगे, जैसे आप आते हो तो यहाँ पे वॉल्यूम वाला बटन को जैसे प्रेस करोगे ना आप, तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से यहाँ पे 3 लाइन आएगी, इस पर क्लिक कर लेना है। देखो 3 लाइन आएगी, इस पर क्लिक कर लेना है। अगर आपका यहाँ पे वॉल्यूम कम रहेगा तो वॉल्यूम यहाँ पे फुल कर दो सारी चीज़ें, ठीक है। और आपको चेक करो आपका फ़ोन का साउंड थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ा कि नहीं पड़ा। अगर फिर भी नहीं पड़ रहा है तो अब आपको यहाँ पे दूसरी सेटिंग करनी है, जिस वजह से हो सकता है आपका फ़ोन में साउंड ना आ रहा हो, ये सेटिंग ऑन होने के बाद भी। अब क्या करना है, आपके फ़ोन की सेटिंग में आना है, ठीक है, और यहाँ पे सर्च कर देना है डू नॉट डिस्टर्ब। तो यहाँ पे देखो डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन आ जाएगा, ये इस पर क्लिक कर लेना है। अगर आपके फ़ोन पे ये डू नॉट डिस्टर्ब ऑन होगा, ये वाला ऑप्शन ऑन होगा, डू नॉट डिस्टर्ब अगर ऑन होगा तो याद रखना आपके फ़ोन में साउंड बिल्कुल भी नहीं आएगा। अगर इस तरीके से ऑन है तो इसको ऑफ कर लेना है और आपके फ़ोन में आई थिंक वॉल्यूम का फ़र्क पड़ जाएगा। अगर आपका फिर भी नहीं फ़र्क पड़ रहा है, आप चाहते हो आपका फ़ोन का साउंड अच्छी तरीके से बूस्ट हो जाए, अब सबसे तीसरी और लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग बताने वाला वो करना। अब क्या करना है, आपको आपके फ़ोन के प्ले स्टोर में चले जाना है, गूगल प्ले स्टोर में, ठीक है, और यहाँ पे सर्च कर लेना है साउंड बूस्ट। साउंड बूस्ट कर लिख लेना है आपको, साउंड, चलिए लिख लेते हैं हम साउंड बूस्टर। इस पर क्लिक करना है और ये वाला ऐप जो है ना इसको इंस्टॉल कर लेना है। तो इसको इंस्टॉल करने के बाद आपको ओपन कर लेना है, मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है और ये आधी स्क्रीन में ओपन होता है, ध्यान से देखना है, ये आधी स्क्रीन पे ओपन होगा। यहाँ पे आपको सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा रहेगा, इस पर क्लिक कर लेना है, फिर दोबारा एक सेटिंग में चले जाना है और यहाँ पे जो मैक्सिमम अलाउ बूस्ट है उस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे कुछ ये लिमिट दिखा रहा रहेगा, उस पर 60% रखना है। याद रहे 60 से ज़्यादा मत जाओ, नहीं तो बहुत ज़्यादा अगर हाई वॉल्यूम हो गया तो फ़ोन का स्पीकर फटेगा। 50 नहीं तो 60%, मैक्सिमम 60% रखो, ठीक है। मैं तो आपको 60% से ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा। देन आपको यहाँ पे सेटिंग को कर देना है बैक। अब यहाँ पे बूस्ट का ऑप्शन आ रहा रहेगा, इसको डायरेक्टली आपको कर देना है बूस्ट को ऑलमोस्ट 30% बूस्ट कर लेना है और सॉन्ग प्ले करना है। आपका 99% आपका साउंड जो है ना काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। अगर आपको लगता है अभी भी नहीं बढ़ा तो देन धीरे धीरे 10% और बढ़ा देना, 40% तक जाना है, उससे ज़्यादा जाने की जरूरत नहीं। और इसको पूरा 100% भी मत करना है, ज़्यादा से ज़्यादा इसको आप 60 to 70% करो या 50% कर दो। 40 to 50% मैं आपको रिकमेंड करूँगा। आपका यहाँ पे साउंड जो है ना काफ़ी हद तक बढ़ जाएगा, यानी सॉन्ग प्ले करते रहना और ये बूस्ट वाला धीरे धीरे आप एडजस्ट करते रहना 10-10%, तो आपको पता चल जाएगा कि कितना फ़र्क पड़ा। ये करने के बाद आपको लास्ट वाली जो सेटिंग है ये कर लोगे तो आपका जो साउंड है काफ़ी हद तक बढ़ जाए। तो आई होप दोस्तों आपने सीख लिया होगा किस तरीके से फ़ोन का साउंड बढ़ाया जाता है और आई होप आपके फ़ोन का साउंड बूस्ट हो गया होगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो 1% भी इंफॉर्मेटिव लगी है ना तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।